आजकल का ऐसा मौसम चल रहा है कि बहुत से लोगों को खांसी है, खांसी चलती रहती है और गले के अंदर खराशी बनी रहती है और बार बार खांसते हैं, गले से मुंह से बलगम निकलता है, छाती के अंदर एक भारीपन सा रहता है। आप बड़े परेशान हो रहे हैं, भाई खांसी की भी दवाई ले रहे हैं, कफ सिरप ले रहे हैं, राहत नहीं मिल रही है। आपको केवल 2 औषधि बताऊंगा इंशाल्लाह। अच्छा 2 औषधि से आप 2 से 3 दिन में आप बिल्कुल ठीक हो जाते हैं खांसी से। और खांसने में ऐसा होता है कि अंदर से खरड़ खरड़ की आवाज आती है, एक अजीब सी फीलिंग होती है कि उसमें ऐसे कोई जैसे नाखून से कोई खुरच रहा हो, ऐसा लगता है। तो आपने करना क्या है, पीपल के पत्ते लेने हैं। पीपल के पत्तों को थोड़े से पत्ते ले ले, 50 या 100 ग्राम, और उनको सुखाकर उनका पाउडर बना ले। उसको सुखाकर उसका पाउडर बना ले, बिल्कुल बारीक कपड़ छान कर ले, ठीक है नहीं। उसके अंदर थोड़ी सी सूंठ शामिल करनी है आपने, 10 से 15 ग्राम, और 10 से 15 ग्राम काली मिर्च, जिसको फिल सिया बोलते हैं, जो गर्म मसालों में डालते हैं आप। और इसकी थोड़ा सा आपने 5-5-10 ग्राम शहद में मिलाकर इसको चाट लेना है। दिन में 2 बार कर लें ऐसा, सुबह खाली पेट और शाम को खाना खाने से पहले, खाना खाने से 1 घंटा पहले। आप 4 से 5 दिन में देखो खांसी